अरे जल्दी से गरम कर। जी साहब जी, हो गई। फिर लड़की कहती कितनी दे दूं? लड़का कहता अब नहीं ले रहा, मुझे घर जाने में लेट हो रहा है। लड़की कहती ले लो साहब। लड़का मना कर देता है। तभी एक पुलिस वाला आ जाता है और कहता देखो इसने तुम्हारी मूंगफली इसकी मदद से चुरा ली। लड़की देख के चौंक जाती है। फिर जो हुआ, बेटा इसे नजरअंदाज मत करना, 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी, लेकिन तुम्हें मेरा काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जाते जाते कमेंट में दुर्गा मान लिखना न भूलें। फिर पुलिस वाला इन दोनों को गिरफ्तार कर लेता है।